गर्दन का दर्द अक्सर सर में भी जाता है और लोग सोचते हैं कि ये तो माइग्रेन है या अर्धकपारी है या चक्कर आ रहे हैं। देखिए, जब कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से वो जॉइंट रिलीज हो जाता है तो कैसे आराम मिलता है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। पहले फंसा लगा था, कोई नोट थोड़ा सा फ्री हो गया। अगर आप भी किसी दर्द से परेशान हैं तो अभी अपने इस हीलिंग बाबा से मिलिए। मैं आपके इस दर्द को कम कर सकता हूं। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर महादेव। गर्दन का दर्द अक्सर सर में भी जाता है और लोग सोचते हैं कि ये तो माइग्रेन है या अर्धकपारी है या चक्कर आ रहे हैं। देखिए, जब कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से वो जॉइंट रिलीज हो जाता है तो कैसे आराम मिलता है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। पहले फंसा लगा था, कोई नोट थोड़ा सा फ्री हो गया। अगर आप भी किसी दर्द से परेशान हैं तो अभी अपने इस हीलिंग बाबा से मिलिए। मैं आपके इस दर्द को कम कर सकता हूं। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर महादेव।